नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णा राम डाइटिशियन और नेचुरोपैथी आयुर्वेद गढ़वा से। दोस्तों, जैसा कि ठंड के दिनों में सर्दी जुकाम का होना एक आम बात हो जाती है। ऐसे में कुछ घरेलू उपाय को अपनाकर इस तरह के तमाम परेशानियों से बचा जा सकता है। अगर किसी व्यक्ति को सांस की परेशानी है, साइनस की परेशानी हो रही है, निमोनिया हो गया है, गले की आवाज दब गई है, भोजन निगलने में दिक्कत हो रही है, सर्दी जुकाम हो गया है, रात्रि में सोने के बाद खर्राटे मारने की आदत है, नाक जाम हो गया है, नाक से पानी आ रहा है या बार बार छींक आ रहा है, तो हम क्या करें कि डॉक्टर के पास जाने से बचें और ये केमिकल युक्त ऐसे दवाओं को लेने से बचें। तो उपाय बहुत सरल है दोस्तों। तो आपको यहाँ घबराना नहीं है। आप अपने मुंह को बंद करके कम से कम आधे घंटे कोई मंत्र या कोई गीत को आधे घंटे गुनगुनाना है, ह्यूमिंग करनी है। जैसे ओम, या फिर कोई गीत ही गुनगुनाए। तो इस तरह से इस विधि को जो है नाइट्रिक ऑक्साइड विधि कहते हैं। इसमें नाइट्रिक ऑक्साइड, मुकस और सिलिया सिलिया जैसे जैसे जो झिल्लियां होती हैं हमारे सांस के ट्रैक को साफ करती हैं। यह एक पौराणिक और साइंटिफिक प्रूफ्ड विधि है। दोस्तों, कुछ अन्य जो है घरेलू उपचार भी हैं। जैसे कुर्सी पर बैठकर थोड़ा आगे की ओर झुकने से हमारे सांस की नलियां जो है खुलती हैं। अदरक, गुड़ और तुलसी वाला चाय पिए, सुबह का धूप लें, हल्दी और गुड़ वाला दूध पिए, कान को ढककर रखें, गर्म पानी में नमक डालकर गरारा करें, गर्म कपड़े, टोपी और मफलर का प्रयोग करें। और कुछ जो है परहेज हैं। जैसे ठंडी तासीर वाले तमाम भोजन को लेना बंद कर दें। जैसे दही, केला, खीरा, मूली, खट्टी चीजें, ठंडी भोजन और ठंडे पानी इत्यादि। तो दोस्तों, मैं समझता हूँ कि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होगा। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।